एक अलग ही उत्साह देखने को मिल रहा है यहाँ पर समर्थकों में। चलते हैं वलूशा के पास। So we have here with us Ami from Punjab De Sher. Welcome. Please tell me, so your team is playing. In fact, yesterday you all couldn't play because of the weather conditions. How does it feel? Yeah, we feel very nice. सब तो पहला वेलकम टू पंजाब, प्यार भरी सत श्री अकाल। हमारी टीम बहुत अच्छी है। We hope for the best. We're gonna win this game. And अभी दूसरा ओवर हुआ है फिनिश। We have 8 overs in our hand and most probably 9 wickets. So we're gonna do our best. I was talking to your captain and vice captain earlier. They don't seem worried at all, and also the weather conditions. It's really very chilly, but y'all are at an advantage because y'all are used to this. Yeah, actually, बॉम्बे वालों को थोड़ी ज़्यादा लगती है सर्दी यहाँ पे। Like बाकी जो भी साउथ से आते हैं, मतलब रेस्ट ऑफ इंडिया, यहाँ पे नॉर्दर्न इंडिया में आपको पता है ज़्यादा ठंड होती है। और बिकॉज ऑफ रेन ज़्यादा है, 2-3 दिन से ज़्यादा हो रही है। बट अच्छा है, गेम के लिए भी अच्छा है और खेलने के लिए भी अच्छा है। अगर आप रनिंग करते हो, भागते हो तो आपके लिए बहुत अच्छा है। अगर आप खड़े रहते हो तो डेफिनेटली आप कांपते हो। और एट होम यू थिंक सब लोग देख रहे हैं? या डेफिनेटली मेरे घर वालों को अभी नहीं पता, मॉम डैड को, बिकॉज घर पे एक फंक्शन चल रहा है छोटा सा। उनको बोला था मैंने, ब्रदर उनकी फैमिली सारी वो देख रही है। और होपफुली इसका मतलब जो भी टेलीकास्ट अगर 1-2 बार दोबारा होगा डेफिनेटली विल वॉच। It was a pleasure talking to you, Ami. Wishing you all the very best. I hope your team does very well. Over to you guys in the box. Thanks a lot, वलूशा। ये थे एमी, बॉलीवुड के जाने माने सितारे। बॉल को ड्राइव किया था, बहुत ही सफाई के साथ फील्ड किया। थोड़ी सी अगर ढिलाई बरतते तो मुश्किलों में पड़ सकते थे बैट्समैन। राजीव जिन्होंने 4 गेंदें खेली हैं लेकिन केवल 1 रन बनाया है। नवराज और राजीव का गुस्सा बढ़ा रहे हैं। हैंड चेंज किया है, राउंड द विकेट आए और पहली बॉल को खेला, पहली बार खेला इस बॉल को पहले क्षेत्र में 4 रनों के लिए। वेट की वहां पर बॉल को आने दिया, उसे आराम से फ्लिक किया और 4 रन मिले वहां पर राजीव को। कैसे उसको टाइम किया और 4 रन मिले राजीव को। अतिरिक्त उछाल प्राप्त करने के लिए कंधे का उपयोग जरूर किया था, लेकिन थोड़ा सा दिशा से भटक गए थे, जिसका लाभ उठाया बैट्समैन ने। न केवल बॉल की गति का उपयोग किया बल्कि बहुत अच्छा पोजीशन कर लिया था अपने आप को, जिस वजह से कलाइयों का बहुत अच्छा इस्तेमाल करने में सफल रहे। अच्छी गेंद वहां पर इन स्विंग करते हैं, पर ये बॉल आउट स्विंग वहां पर की उन्होंने। अच्छी मूव करवाते हैं बॉल मनोज। जयराम ने एक सफलता अर्जित की थी। ऑफ साइड में जब गेंदबाजी की शुरुआत हुई थी तो एक स्लिप के साथ आक्रमण कर रहे थे। फिलहाल अब स्लिप हटा लिए कप्तान ने। कहीं ना कहीं यही सोच होगी कि थोड़े से रन और रोक लिए जाएं ताकि बैट्समैन के ऊपर दबाव बने। फिलहाल 3 ओवर्स हो चुके हैं। पंजाब दे शेर की पारी में 13 रन बनाए हैं और एक बैट्समैन डगआउट में लौट चुका है।